हाय नमस्ते दोस्तों। हम हैं ऊंचे ऊंचे ये टीले जो दिखाई दे रहे हैं ग्रेट थार डेजर्ट के एम्बियंस में। और ये जो टीले थे धूल से सने हुए, धूल से मिट्टी से लकदक हुए, अब इन पे हरियाली पसर गई है। और यही प्रकृति माता का धरोहर है, चारों तरफ हरियाली। और ऊपर आकाश में देखिए आप, शानदार बादल बने हुए, बहुत खूबसूरत ये देखिए बादल। और ऐसे कॉम्बिनेशन के अंदर हरियाली, बादल और डेजर्ट और कर्वेचर, इनके बीच में हम देखने आए हैं 19-225 ट्रेन, जो कि जोधपुर से चलकर जम्मू तवी को जाने वाली जोधपुर जम्मू तवी एक्सप्रेस है। और आज इसमें बड़ी खुशी की बात है कि एल्को आया है, और एल्को भी ऐसा जो स्मोक करता है, अच्छा खासा धुआं देता है। तो आज कुछ दिन के अच्छे रहे होंगे, उसने खूब अच्छा सा स्मोक किया और हम उसको कैप्चर भी कर पाए। तो बने रहिए, एक और छोटा सा अपडेट मेरे साथ देखते रहिए। मैं हूं आपका दोस्त राकेश शर्मा। 3 गाड़ियां हम आपको दिखाने वाले हैं। एक तो 14707 जो 14708 जो कि दादर से चलकर बाड़मेर को आने वाली एक्सप्रेस है, वह इलेक्ट्रिक से चल रही है और फुल्ली एलएचबी है, नए एलएचबी है। और उससे पहले जो हमने गाड़ी कैप्चर करी है वह गाड़ी है 14887 ऋषिकेश से चलकर बाड़मेर को आने वाली ऋषिकेश बाड़मेर एक्सप्रेस। और ये गाड़ी भी इन ऊंचे ऊंचे टीलों में और ऊंचे ऊंचे घने बादलों के एम्बियंस में निकलते हुए अच्छी सी एल्को के साथ आ रही है। तो वो भी एक गाड़ी खूबसूरत सीनिक व्यू बन रहा है। तो बने रहिए, देखते रहिए मेरे साथ दोस्तों। मैं आपका दोस्त राकेश शर्मा ऐसी अपडेट देता रहूँगा। अच्छा लगे तो जरूर अपने कीमती सहयोग और कमेंट और लाइक तो करना ही करना। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।
ये है 14887 ऋषिकेश बाड़मेर एक्सप्रेस।